जैसे ही आप एरोप्लेन का इमरजेंसी गेट खोलोगे, ये फिसल पट्टी बाहर निकलेगी और 25 लाख का फुद्दू आपके ऊपर कटेगा। अगर बिना कोई इमरजेंसी के मजे मजे में खोला तो, क्योंकि ये है इवैक्यूएशन स्लाइड, जो इमरजेंसी में पैसेंजर्स को प्लेन से निकालने के लिए होती है। इस स्लाइड को वापस बंद करने का खर्चा 10 लाख के आसपास है और टोटल कॉस्ट 25 लाख रुपीस है। इतना ज्यादा महंगा होने की वजह ये है कि ये स्लाइड 6 से 25 सेकंड में खुल जाती है और 90 सेकंड तक आसपास की आग को झेल सकती है। इस स्लाइड से सिर्फ 1 मिनट में 70 लोग फिसल सकते हैं। अब वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।